तो ये हमारा नया मैकेनिकल कीबोर्ड है जो मैंने ऑर्डर दिया था रेड गियर की तरफ से है। तो इसका बॉक्स कुछ ऐसे दिखता है, आपको दिख रहा होगा कि नहीं। तो इसमें देख सकते हो डुअल स्लॉट है और 22 स्पेक्ट्रम्स ऑफ लाइट है, मतलब हम 22 अलग अलग पैटर्न में लाइट को बदल सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा फंक्शन है। और एक और फंक्शन मुझे काफ़ी अच्छा लगा जो गेमर्स के लिए है कि वो विंडोज़ बटन दब जाता है तो कुछ विंडोज़ खुल जाता है और गेम बंद हो जाता है, वो भी है इसमें। और ये स्पेशल टूर्नामेंट एडिशन है, यहाँ लिखा हुआ देख सकते हो टूर्नामेंट एडिशन। तो वो काफ़ी कमाल है। तो इस बॉक्स के अंदर कुछ ऐसा था और ये सारे सामान इसके अंदर थे, तो मैं निकाल लिया था। तो मैं दिखा देता हूँ क्या क्या था इसके अंदर। तो इसके अंदर सबसे पहले आता है ये वाला रेड गियर का लोगो, ये वाला काफ़ी अच्छा है। तो उसके बाद आता है ये जो की कैप्स होते हैं, ये की कैप्स को हम निकाल सकते हैं, एकदम हर निकाल के चेंज कर सकते हैं। तो ये एक और आता है, ये जो हमारा होता है इस पे हम अपना थंब मतलब वो थंब होता है ना गेम्स में, ये सब रख के हैंड रेस्ट होता है, इसमें हाथ रख सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा हुआ दिया है कि ये हम चेंज भी कर सकते हैं। और ये प्लास्टिक का आता है और इस प्राइस पॉइंट में हमें ये प्लास्टिक वाला मिल जाता है, तो ये काफ़ी अट्रैक्टिव है। तो हम असली चीज़ निकालते हैं, ये सब आलतू फालतू का साइड में रखते हैं। तो ये हमारा असली जो सबसे इम्पोर्टेंट है, ये कीबोर्ड। ये काफ़ी भारी है, काफ़ी भारी कीबोर्ड है। और आप देख सकते हैं इसका लुक साइड से भी और ये सामने से भी। तो इसे रखते हैं पहले, तो बताता हूँ। तो इसका सबसे अच्छा पॉइंट लगा कि ये वाला ब्रीडेड केबल से आता है। और एक और चीज़, और ये जो होता है इसका ये जो पार्ट है ये गोल्ड प्लेटेड होता है, जो हम इंसर्ट करते हैं ये गोल्ड प्लेटेड होता है। तो ये वाला भी काफ़ी अच्छा है। तो ये वाला मेरा पुराना मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, उसी साइज़ का है, लेकिन वेट बहुत अलग है। इसका वेट बहुत भारी है और इसका दबाने में एक और फील आ रहा है, मतलब आप साउंड सुन सकते होंगे, बहुत डिफरेंस है। और इसमें ज़रूर मज़ा आएगा मुझे गेम खेलने में। हाँ, ये पहला पार्ट मैं इसका ये थोड़ा रिव्यू दूंगा और इसके बाद वाले पार्ट में मैं बहुत देर गेमिंग करके उसका मेरा एक्सपीरियंस और ये सब बताऊंगा। तो चलो देखें, उसके पहले सब्सक्राइब करते हैं ना। तो ये अपना हैंड रेस्ट लग चुका है और ये काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है और ये वर्टिकल भी कर लिया, तो मैं बोल सकता हूँ मुझे इसमें गेम खेलने में काफ़ी मज़ा आएगा। और ये हम तो अभी टूर्नामेंट खेलते रहते हैं तो उसमें मज़ा आएगा और मुझे दबाने में एक अच्छा फील आ रहा है। तो इसे जल्दी से कनेक्ट कर लेते हैं, कनेक्ट करके देख सकते हैं इसके साथ क्या कर सकते हैं। तो मैं पिछले 4-5 घंटे से इस कीबोर्ड को लेके मैंने खेला और इसको अच्छे से टेस्ट किया। और इसमें जितने सारे अलग अलग फंक्शंस हैं मैंने सारे ट्राई किए और ये काफ़ी अच्छा है। और इवन आप जो वीडियो देख रहे हैं उसका उसका जो डिस्क्रिप्शन है वो सारे इसी कीबोर्ड से लिखे हुए हैं। तो ये काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, मैं बोल सकता हूँ। आप देख सकते हो, आपको खुद इस कीबोर्ड में लेके बहुत मज़ा आएगा। जैसे कि कोई इसमें 22 अलग अलग स्पेक्ट्रम्स हैं और इसमें खेलने का एक अलग फील आता है और इसका हैंड रेस्ट भी काफ़ी अच्छा है। और इसमें जो एक ये वाला है, ये वाला काफ़ी अच्छा काम करता है। और इसमें इतने सारे 22 फंक्शन है, मतलब मैं सोच में पड़ जाता हूँ कौन सा वाला फंक्शन लेके करूँ। हर एक फंक्शन एक से बढ़िया एक है, तब कौन सा यूज़ करूँ मुझे अभी तक समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन मुझे पता है हाँ, लास्ट में जाके ये नॉर्मल वाला ही तब सब ऑन रहेगा, वो वाला ही यूज़ करते हैं। और मेरे हिसाब से ये 2500 का कीबोर्ड है और रेड गियर का है। तो इसका डिस्क्रिप्शन में बेस्ट बाइंग लिंक है और उससे आप खरीदोगे तो हमारे चैनल की भी थोड़ा बहुत हेल्प हो जाता है। तो जाके उसी लिंक से बाई करना। और मैंने इसमें गेमिंग करी है तो गेमिंग में अलग फ़ील आता है। मेम्ब्रेन कीबोर्ड में जो फील नहीं आता वो ये वाला कीबोर्ड से अच्छे से आता है। तो अब अगर आप सोच रहे हैं तो ये कोई कीबोर्ड लेने का मैकेनिकल, तो ये वाला बेस्ट कीबोर्ड है जो मैं रिकमेंड करूँगा। ये वन ऑफ द बेस्ट है। आप देख सकते हैं कितने सारे फंक्शन हैं। आपको मैं खुद अभी तक देख रहा हूँ कौन सा। ये देखो ये वाला एक है, ये वाला भी काफ़ी अच्छा है और इतने सारे हैं ना।
ये वाला एक। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, और आगे ऐसे भी वीडियो आ रहे हैं, और डिस्क्रिप्शन में लिए दिए हुए लिंक से ज़रूर बाय करना। गुड बाय।